सो वेलकम बैक गाइस, आई एम जॉन ग्रेगर। लेट्स स्टार्ट द वीडियो। सो गाइस, आज हम जिस गेम को खेलने जा रहे हैं वो है ग्रैनी चैप्टर 2। आई नो कि एक हॉरर गेम है गाइस। सो गाइस, अभी हम इस गेम को करते हैं स्टार्ट। सो गाइस, हमारा डे 1 हो चुका है इस गेम में। सो गाइस, अभी चलते हैं और इस गेम को करते हैं बीट। सो गाइस, आज का हमारा मिशन है कि हम ग्रैनी और ग्रैंडपा को बीट करके इस गेम में करें हेलीकॉप्टर एस्केप। सो ऑलराइट गाइस, मैं अभी उठ चुका हूँ। सो गाइस, अभी चलते हैं बाहर और चल के देखते हैं यहाँ पे कोई है तो नहीं। सो गाइस, चलो सबसे पहले तो मैं इस गेट को खोल के थोड़ी सी आवाज़ कर देता हूँ। सो गाइस, हम अभी गेट को बंद करते हैं और चलते हैं इधर, चल के छुप जाते हैं गाइस। ऑलराइट गाइस, अभी जल्दी से ग्रैनी और ग्रैंडपा जैसे नीचे आते हैं गाइस, हम ऊपर चले जाएंगे गाइस उन दोनों के नीचे आते ही। ऑलराइट गाइस, हमारा ग्रैंडपा तो आ भी चुका है, बस ये ग्रैनी और आ जाए जल्दी से। तो गाइस, ये ग्रैंडपा तो उधर गेट खोलकर अंदर जा चुका है। ऑलराइट गाइस, हमारी ग्रैनी भी आ चुकी है। तो गाइस, ये ग्रैनी भी अंदर जाती है जल्दी से। तो गाइस, हम अभी चलते हैं ऊपर। ऑलराइट गाइस, हम अभी सेकंड फ्लोर पे चलते हैं इधर से। और गाइस, चल के देखते हैं यहाँ पे है क्या। तो गाइस, हम इसे खोल के देखते हैं सबसे पहले तो। शिट गाइस, इधर तो बस बोट की है। सो गाइस, अभी हम इधर चल के देखते हैं। नहीं गाइस, इधर भी कुछ भी नहीं है। सो गाइस, मैं इसे खोल देता हूँ, इससे ग्रैनी और ग्रैंडपा आए तो मैं इधर छुप सकूँ। और गाइस, इधर गैसोलीन कैन भी पड़ा हुआ है। सो गाइस, इधर भी चेक कर लेते हैं। और राइट गाइस, हमें वेपन की मिल चुकी है। सो गाइस, अभी हम इधर चेक कर लेते हैं इधर। तो गाइस, ग्रैनी और ग्रैंडपा में से अभी तक कोई भी नहीं आया है। सो गाइस, इधर भी इसे ले लेता हूँ। और राइट गाइस, अभी यू कैन नाउ कंट्रोल अ हेलीकॉप्टर। सो गाइस, इधर भी चेक कर लेता हूँ गाइस। और राइट गाइस, इधर ब्रांच पड़ा हुआ है। सो गाइस, इसे भी चेक कर लेता हूँ, इधर कुछ है तो नहीं। और राइट गाइस, इधर भी कुछ नहीं है। सो गाइस, अभी हम इस गेट को खोलते हैं और खोल के जल्दी से नीचे चलते हैं गाइस, और अपने लेते हैं शॉर्ट गन को। और राइट गाइस, मैं अभी धीरे से नीचे चलता हूँ, बस उन दोनों में से कोई आ ना जाए। और राइट गाइस, अभी तक तो मुझे कोई भी नहीं दिख रहा है। तो गाइस, मैंने पेंटिंग गिरा के आवाज़ वो कर दी। तो गाइस, अभी मैं देखता हूँ इधर और कोई है तो नहीं। और राइट गाइस, अभी तक तो मुझे कोई भी नहीं दिख रहा है। सो गाइस, और राइट गाइस, यहाँ पे लगता है दोनों सेकंड फ्लोर में। सो गाइस, मैं इसे खोल लेता हूँ। वो शिट गाइस, ये आवाज़ वो कर रहा है। और राइट गाइस, मैं अभी अंदर चलता हूँ, इसे खोल देते हैं गाइस जल्दी से और शॉटगन को लेते हैं। तो और राइट गाइस, हम इसको लोड कर लेते हैं जल्दी से। तो गाइस, सबसे पहले तो मैं इधर चेक कर लेता हूँ कि नौ में से कोई है तो नहीं। और राइट गाइस, इधर भी चेक कर लिया गाइस। तो इस नौ में से उधर कोई भी नहीं है। तो गाइस, चलो अभी जल्दी से बाहर चलते हैं और बाहर चल के देखते हैं गाइस। और गाइस, सबसे पहले तो हम ग्रैनी और ग्रैंडपा को शूट करते हैं गाइस। उसके बाद गाइस, हम देखते हैं कि क्या करना है। सबसे पहले तो गाइस, उसके बाद हम सिक्योरिटी की खोलेंगे। और राइट गाइस, ग्रैंडपा को शूट करते हैं जल्दी से। तो गाइस, ग्रैनी भी आ चुकी है, इसे भी जल्दी से शूट कर देते हैं। तो गाइस, अभी हम सिक्योरिटी को लेते हैं। और राइट गाइस, हम इस गेट को खोलते हैं और इधर चेक करते हैं। तो गाइस, इधर हमें सेफ की मिल चुकी है। तो गाइस, इसे यहीं पे टकते हैं। और राइट गाइस, हम बेंच को भी यहाँ से लेके इधर नीचे पटक देते हैं गाइस। तो गाइस, अभी हम इस फोटो को लेकर चलते हैं ऊपर और इधर चेक करते हैं। बोट स्टेइंग हुई है, किसी काम का नहीं है गाइस। और राइट गाइस, हम यहाँ पे चेक कर लेते हैं गाइस, यहाँ पे कुछ हो तो। सो इधर तो डक्ट टेप पड़ा हुआ है। सो गाइस, ये भी हमारे बहुत ही ज़्यादा काम आएगा। सो गाइस, हमने फ़ोटो को लगा दिया। और राइट गाइस, हम इसे कटिंग प्लायर को लेके इधर पटक देते हैं गाइस। और राइट गाइस, हम अभी चलते हैं नीचे और नीचे चल के देखते हैं। सो गाइस, हम अभी ब्रांच को लेके चलते हैं नीचे। और राइट गाइस, इधर चेक कर लेता हूँ कोई है तो नहीं। और राइट गाइस, हमने ये भी खोल दिया, ब्रांच को यहीं पटकते हैं गाइस। गाइस, हम अभी ऊपर आ चुके हैं और हमने गन को ले लिया गाइस। सो गाइस, हम इस गन को अभी जल्दी से लोड कर लेते। और राइट गाइस, हमने गन को भी लोड कर लिया। सो इस ग्रैनी भी आ चुकी है, इसे भी शूट करते हैं गाइस। और राइट गाइस, अभी ग्रैंडपा भी आ चुका है, इसे भी जल्दी से शूट कर देते हैं गाइस। तो गाइस, हमने नीचे आके इसे ले लिया है, तो इसे भी शूट कर देते हैं गाइस। इधर क्रोबार मिल चुका है, हैंडविल किसी काम का नहीं है। और राइट गाइस, हमें स्टंगन मिल चुकी है, इसे यहीं पटक के गाइस हम अभी सेफ की को लेके आते हैं गाइस जल्दी से। और राइट गाइस, इधर अभी कोई भी नहीं है, तो मैं जल्दी से लेके इसे खोलते हैं। ये किसी काम का नहीं है, डोर हैंडल। इधर क्या है, स्पार्क, ये भी किसी काम का नहीं है। सो राइट गाइस, हमने ग्रैनी को भी शूट कर दिया गाइस। हम स्टन को लेके आ चुके हैं और हमने ग्रैनी को भी शूट कर दिया गया। जल्दी से ग्रैंडपा भी आ जाए। वैसे गाइस, इसकी एनिमेशन कमाल की है करने की। तो वैसे भी ग्रैंडपा को भी शूट करते हैं। और राइट गाइस, इसके शूट कर दिया है। सो गाइस, हम अभी चलते हैं ऊपर। तो गाइस, इस पीस को पिक्चर को भी लेके गाइस हम इसे इधर लगा देते हैं। और राइट गाइस, हमने थर्ड पीस ऑफ पिक्चर को भी लगा दिया है गाइस। तो गाइस, हम इसे शूट करते हैं जल्दी। और राइट गाइस, इस कटिंग प्लायर से इसे कट करते देखते हैं गाइस यहाँ पे क्या है। शिट गाइस, यहाँ तो बस पैड लॉक की है। सो गाइस, इसे भी यहीं पटकते हैं। और राइट गाइस, हमारी ग्रैनी भी आ चुकी है।
सो गाइस हम इसे जल्दी से शूट करते हैं गाइस। सो गाइस हमने इसे भी लोड कर लिया है। सो गाइस जैसे ही ग्रैंडपा आता है उसे भी शूट कर देते हैं। और राइट गाइस ग्रैंडपा भी आ चुका है। सो गाइस इसे भी शूट करते हैं जल्दी से। और गाइस हम भी एमओ को लोड करके यहीं पे पटक देते हैं गाइस गन को। सो गाइस जल्दी से हम नीचे चलते हैं अपनी शॉटगन को लेने। और राइट गाइस इधर से हमें शूट कर देता हूँ गाइस, शूट। और राइट गाइस थोड़ी सी ज़्यादा एमओ निकाल लेता हूँ ताकि गाइस जैसे ही शूट ख़त्म हो इसके बाद दोबारा से ले सकूँ एमओ। और राइट गाइस से भी शूट कर दिया है। सो गाइस इसे थोड़ा सा और दबा। सो गाइस हमने शूट कर दिया तीसरा निशाना। सो गाइस अभी हम जल्दी से एमओ को लोड करके इस गन को यहीं पे ड्रॉप कर देते हैं गाइस। सो गाइस ग्रैनी आ चुकी है, इसे भी शूट कर देंगे गाइस। और राइट गाइस हम अभी गन को लोड कर लेते हैं जल्दी से यहीं से। और राइट गाइस ये तो यहीं पे पटक गई, लेट गई गाइस। और राइट गाइस हम ग्रैंडपा को भी जल्दी शूट कर देते हैं गाइस। और राइट गाइस हमने इसे भी शूट कर दिया है। तो गाइस हम जल्द इधर आ चुके हैं, हमने ग्लास फ्यूज ले लिया है। तो गाइस इसे यहाँ पे लगा देते हैं। और राइट गाइस हमारी लाइट भी ग्रीन हो चुकी है। सो गाइस हमारा हेलीकॉप्टर कुछ ऐसा दिख रहा है। तो गाइस अभी हम चलते हैं, चल के इधर इस गेट को खोलते हैं। और राइट गाइस हम अभी इधर से चल के ये डक्ट टेप को भी ले लेते हैं गाइस और लेके इधर लगा देते हैं। और राइट गाइस हमने लगा दिया डक्ट टेप। तो गाइस हमारा हेलीकॉप्टर कुछ ऐसा दिख रहा है। और राइट गाइस हम गैसोलीन कैन को भी लिए हैं। सो गाइस मैं इस कैन को यहीं पर रखता हूँ। और गाइस अपनी स्टन गन को लेके गाइस ग्रैनी और ग्रैंडपा को बुला लेता हूँ। और राइट गाइस ग्रैनी आ चुकी है, इसे फिर से मैं शूट कर देता हूँ। और राइट गाइस हमने एमओ लोड कर लिया है। और गाइस अभी जैसे ही ग्रैंडपा आता है उसको भी हम शूट करते हैं। और राइट गाइस हमने ग्रैंडपा को भी शूट कर दिया है। सो गाइस हम इस गन को यहीं पे पटकते हैं गाइस, गैसोलीन कैन को चलते हैं लेके ऊपर। और राइट गाइस फ्यूल भी बढ़िया है, इसको भी यहीं पे पटक देते हैं गाइस। सो गाइस मैं जल्दी से की को लेके आता हूँ। और राइट गाइस हम की को यहीं पे पटक देते हैं। सो गाइस मैं भी पहले गन को लेके आता हूँ। सो गाइस गन को भी इसमें पटक देते हैं, गन को भी अपने साथ लेके चलते हैं। और राइट गाइस हमने की को भी ले लिया है, इंजन स्टार्ट। सो गाइस आज का एपिसोड यहीं पे ख़त्म होता है। थैंक्स फॉर वॉचिंग। तो गाइस मिलते हैं हम नेक्स्ट एपिसोड में फ्री फायर मैक्स के।